بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه وبارك وسلم تسليما اما بعد یہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ساتویں مجلس ہے. کل ہم نے یہ سبق پڑھا تھا جس کو ہم دوہرا لیتے ہیں کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بہت زیادہ تکلیف دی گئی. اس کی ایک صورت یہ تھی کہ چند بدماش اوباش لوگوں کو تیار کیا گیا کہ جہاں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھ کر سنائیں وہاں جا کر شور مچائیں. دوسری صورت یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مسجد حرام میں اور بیت اللہ میں نماز پڑھنے سے روکا جانے لگا. چنانچہ ابو جہل ایک مرتبہ نعوذ باللہ آپ کا پاؤں آپ کے سر مبارک پر پاؤں رکھنے کے لیے گیا تو ایک اونٹ اور ازدہا اس کی طرف جھپٹا جس کی وجہ سے وہ پیچھے ہٹ گیا. دوسری صورت یہ اختیار کی گئی کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو لالچ دیا گیا اسلام سے باز آنے کے لیے, جس میں مال کا لالچ بھی تھا اور سرداری کا لالچ بھی تھا. اس کے بعد ایک دوسری صورت یہ اختیار کی گئی کہ بھائی بندی سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سے روکا گیا کہ سمجھایا گیا کہ آپ کا ہم علاج کرا دیتے ہیں, ایسا لگتا ہے کہ آپ کے اوپر جادو ہو گیا ہے, جس میں عقبہ بن ابی معیط سمجھانے کے لیے گیا اور خود ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیوانہ بن کر آیا. اس کے بعد ان صحابہ پر تکلیف آئی جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لا چکے تھے, خصوصاً حضرت بلال, حضرت عمار, حضرت یاسر اور حضرت عمار کی والدہ حضرت سمیہ جو سب سے پہلے اسلام کے اندر شہید ہوئی ہیں. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ پانچویں نبوی کے اندر کہ تم مکہ چھوڑ دو اور ہجرت کر کے حبشہ چلے جاؤ, جس میں 12 مرد اور عورتیں تھیں, جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی حضرت رقیہ بھی شامل تھی. پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ مکے کے لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو نکلوانے کے لیے حبشہ پہنچ گئے, لیکن وہاں پر حبشہ کے بادشاہ نجاشی نے ان کی بات نہ مانی اور اس موقع پر جعفر ابن ابی طالب نے اسلام کا تعارف کرایا جو کل ہم نے پڑھا تھا. اس کے بعد آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دوبارہ حبشہ کی طرف ہجرت کرنے کے لیے کہا, لیکن اس سے پہلے یہ بات پیش آئی کہ عرب کے تمام کافروں نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور آپ کے خاندان والوں سے بائیکاٹ کر لیا جو 3 سال تک رہا. اس کو کہتے ہیں شعب ابی طالب کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جیل کی زندگی گزارنی پڑی اور آپ نے فرمایا کہ میرے اور بلال پر ایسے وقت گزرے ہیں کہ ہمارے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہوتا تھا, صرف وہ جو بلال کہیں سے اپنے بغل میں چھپا کر کوئی چیز لے آتے تھے, بس اتنی سی چیز ملا کرتی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور حضرت بلال کو. اس کے بعد پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ ہجرت کے لیے صحابہ سے فرمایا اور 83 مرد اور عورتیں ہجرت کر کے دوبارہ حبشہ چلے گئے. اس کے بعد طفیل ابن عمر نے اسلام قبول کیا. اس کے بعد 10 نبوی کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی حضرت خدیجہ کا انتقال ہوا,
इसी को इस वजह से आमुल हुज्न कहते हैं, यानी गम का साल। यहाँ तक हमने पढ़ लिया था। अब 10 साल के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन को फैलाने के लिए हिजरत ताइफ तशरीफ ले गए। ताइफ बराबर ही में एक शहर का नाम है। अबू तालिब की वफ़ात के बाद कुरैश को मौका मिल गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ईज़ा रसानी में कोई दकीका नहीं छोड़ा। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अहले मक्का के कबूल इस्लाम से मायूसी की सूरत पैदा होने लगी, तो इसी साल यानी 10 नबवी, एक होता है हिजरी, एक होता है नबवी। नबवी का मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी बनने के 10वें साल, और हिजरी का मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिजरी हिजरत करने के 10 साल बाद, 10 हिजरी का मतलब। 10 नबवी में आखिर माह शव्वाल में जैद बिन हारिसा को साथ लेकर तशरीफ ले गए। अब कोई आता है कोई नहीं आता, और अगर पूछा जाए कि कौन आ रहा कौन नहीं आ रहा, फिर पाबंदी से आते हैं, यानी जो सुबह में पाबंदी से आते हैं वो भी पाबंदी से नहीं आते, यही होता है अगर किसी से कुछ मालूमात ना करें। उस्ताद का यही फायदा होता है कि आदमी को पाबंदी से आने की तौफीक हो जाती है। तो इसी साल यानी 10 नबवी में आखिर माह शव्वाल में जैद बिन हारिसा, ये जैद बिन हारिसा वही है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम हैं और आपके चहीते मुंह बोले बेटे हैं, जैद बिन हारिसा को साथ लेकर ताइफ तशरीफ ले गए और अहले ताइफ को कलीमे हक की दावत दी। और एक माह, ये याद रख लीजिए कि ताइफ का सफ़र आपने एक महीने तक वहाँ रहे, एक माह तक मुतवातिर यानी लगातार उनकी तबलीग को हिदायत में मसरूफ रहे, मगर एक को भी हक कबूल करने की तौफीक ना हुई। इससे नसीहत मिलती है कि आदमी का काम है समझाना। अब खुदा न खास्ता ये नहीं कह सकते हम कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक साल तक एक महीने तक समझाया और एक भी इस्लाम को ने कबूल नहीं किया, तो नाऊज़ु बिल्लाह ये एक महीने की दावत बेकार गई, कोई नहीं कह सकता, क्योंकि आपने तो अपना काम पूरा किया है। कोई माने या ना माने वो बात दूसरी होती है। तो हमेशा अपनी मेहनत पर नज़र रखनी चाहिए, दूसरे पे कितना फ़ायदा हो रहा, कितना सुन रहे कितना नहीं सुन रहे, ये सब अल्लाह ताला के यहाँ कबूलियत का मेयार नहीं है। बल्कि जालिमों ने अपने शहर के चंद ओबाश लोगों को सिखा दिया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ पहुंचाए, संगदिल बदनसीब इस सरवर कायनात के दर पे हो गए। सरवर कायनात यानी कायनात के सरदार के शान रहमतुल आलमीन माने न होती तो एक, यानी क्या लिखा हुआ है, एक लम्हे में उनकी सारी बदमस्तियों को खात्मा हो सकता था। और ताइफ के बसने वालों का नाम और निशान सफ़ा हस्ती से मिटाया जा सकता था। इन बदबخت लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पत्थर बरसाने शुरू किए, जिनसे सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम शरीफ आपके कदम शरीफ जख्मी हो जाते थे। जैद बिन हारिसा जिस तरफ से पत्थर आता देखते उस तरफ खुद खड़े होकर आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बचाते, पत्थर को अपने सर पर ले लेते, यहाँ तक कि हज़रत जैद बिन हारिसा का सर जख्मी हो गया। बिलाखिर रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक माह बाद ताइफ से इस तरह वापस आए कि आपके टखने शरीफ लहू लुहान थे, मगर जबान पर हर्फ बद्दुआ उस वक्त भी ना आता था। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक साल एक महीने तक गोया के पत्थर खाए और उसके बाद भी फिर बद्दुआ नहीं फरमाई। उस मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दुआ फरमाई थी वो ये है, जो यहाँ पर लिखी हुई नहीं है, मैं आपको सुना देता हूँ। अल्लाहुम्मा इन्नी अश्कू इलैका ज़ाफ़ क़ुव्वती, अल्लाह मैं आपसे दुआ करता हूँ अपने
طاقت کے کمزور ہونے کا، وقلت حیلتی وحوانی علی الناس، اور میرے پاس اسباب کے کم ہونے کا، اور لوگ مجھے ہلکا سمجھتے ہیں اس بات کا، انت رب المستضعفین، انت ربی، اے اللہ آپ تو کمزوروں کے پال پروردگار ہیں، اور آپ ہی تو میرے رب ہیں، الی من تکلنی، آپ مجھے کس کے سپرد کر رہے ہیں، الی بعید یتجہمنی، کسی دوسرے دور کے آدمیوں کے پاس جو مجھ پر حملہ کر دیتے ہیں، او الی عدو ملکتہ امری، اے اللہ کیا آپ مجھ کو میرے دشمن کے حوالے کر دیں گے جو میرے کام کا مالک بن جائے گا، ان لم یکن بک غضب علی فلا ابالی، اگر آپ کو میرے اوپر کوئی غصہ نہیں ہے تو اب بھی مجھے کوئی پرواہ نہیں، غیر انی عافیتک اوہی اوسع لی، مگر یہ کہ آپ کی عافیت اور آپ کی سلامتی میرے لیے زیادہ بہتر ہے، اعوذ بنور وجہک الذی اشرقت له الظلمات، اے اللہ میں آپ کے ذات کے روشنی کی پناہ لیتا ہوں جس سے تمام اندھیرے چھٹ جاتے ہیں، وصلح علیہ امر الدنیا والآخرہ، اور جس کی وجہ سے دنیا اور آخرت کے تمام مسائل حل ہو جاتے ہیں، ان یحل علی غضبک، میں اس سے پناہ مانگتا ہوں کہ اللہ مجھ پر آپ کا غصہ نازل ہو، او ینزل بی سخطک، یا آپ کی ناراضگی مجھ پر ہو، لک العتبہ حتی ترضا ولا حول ولا قوۃ الا بک، اللہ میں آپ کو مناتا رہوں گا جب تک کہ آپ راضی نہیں ہوں گے، اور سب طاقت اور قوت آپ ہی کے ہاتھوں میں۔ اللہ، یہ دعا تھی جو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے طائف کے موقع پر مانگی تھی۔ اسراء اور معراج، اسراء تو آپ جانتے ہیں، 15 پارے کے شروع میں یہ تفسیر آئی ہے۔ اسراء کہتے ہیں بیت اللہ سے لے کر بیت المقدس کے سفر کو، اور معراج کہتے ہیں بیت المقدس کے سفر سے، بیت المقدس سے ساتوں آسمان تک کی سیر کو۔ دونوں میں فرق ہے، نبوت کا 5 سال اسلام کی تاریخ میں ایک ممتاز حیثیت رکھتا ہے، نبوت کا 5 سال۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسراء اور معراج ہوئی ہے 5 سال، لیکن بہت سارے علماء کہتے ہیں 10 سال ہوئی ہے معراج۔ خیر، یہ میں نے بار پہلے بھی بتلا چکا تھا کہ اس میں اس طرح کا اختلاف ہوتا رہتا ہے۔ ایک ممتاز حیثیت رکھتا ہے جس میں فخر الانبیاء صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو ایک اعزازی جلوس کے ساتھ نوازا گیا، جو انبیاء علیہ السلام کی جماعت میں سے بھی صرف آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی امتیازی خصوصیت ہے۔ یہ بھی یاد کر لیجئے کہ صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج ہوئی اور کسی نبی کو معراج نہیں ہوئی، جس کا مختصر واقعہ یہ ہے کہ ایک رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم حتیم کعبہ میں لیٹے ہوئے تھے۔ حتیم کعبہ، حتیم کہتے اس حصے کو جو کعبے کے برابر میں گول گول سی باؤنڈری کے اندر ہے، یہ بھی کعبے کا حصہ ہے۔ حتیم کعبہ میں لیٹے ہوئے تھے، جبریل اور میکائیل آئے اور کہا کہ ہمارے ساتھ چلیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو براق پر سوار کیا گیا جس کی تیز رفتاری کا یہ حال تھا۔ براق یہ ایک سواری کا نام ہے کہ جس جگہ اس کی نظر پڑتی تھی وہیں قدم پڑتا تھا، آدمی کتنی دور دیکھ لیتا ہے اور اس کا قدم وہیں پڑتا تھا۔ اس سرعت رفتاری کے ساتھ اول آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملک شام میں مسجد اقصی تک لے گئے۔ مسجد اقصی آپ جانتے ہیں بیت المقدس فلسطین میں ہے، لیکن پہلے زمانے میں 4 ملکوں کو شام کہا جاتا تھا، فلسطین، اسرائیل، اردن جس کو جورڈن کہتے ہیں، اور شام جس کو سیریا کہتے ہیں۔ تو ملک شام میں مسجد اقصی تک لے گئے۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے انبیاء سابقین یعنی پہلے نبیوں کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اکرام کے لیے بطور معجزہ جمع فرما دیا، یعنی سارے نبیوں کو اللہ تعالیٰ نے یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کے لیے مسجد اقصی میں جمع فرما دیا۔ جبریل علیہ السلام نے یہاں پہنچ کر اذان دی،
अंबिया और रसूल की सफ़े तैयार होकर खड़ी, लेकिन सब इसका इंतज़ार कर रहे थे कि नमाज कौन पढ़ाए। जिब्रील अमीन ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दस्ते मुबारक पकड़ कर आगे कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम अंबिया मुरसलीन और मलाइका को नमाज पढ़ाई, यहाँ तक कि आलम दुनिया की सैर थी। इसी की वजह से कहते हैं इमामुल अंबिया, नबियों के इमाम, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जाहिर में भी, ये हकीकत में तो आप नबियों के इमाम हैं ही, और जाहिर में इस तरीके से तमाम नबियों को पीछे खड़ा करके दिखला दिया गया कि आप नबियों के इमाम हैं। यहाँ तक आलम दुनिया की सैर थी जो बुराक पर हुई, यानी मक्का से लेकर फिलिस्तीन तक जो आप गए हैं वो बुराक के जरिए से, इसी को इसरा कहते हैं। अब फिलिस्तीन से लेकर मस्जिद अक्सा से लेकर आसमानों तक की सैर बुराक पर नहीं हुई। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मस्जिद अक्सा से आसमान पर ले जाया गया। बाज़ रिवायत के मुताबिक ये आसमानी सफ़र भी बुराक पर हुआ। देखिए ये बात है तो, लेकिन आगे पढ़िए, मगर अहादीस सही से मालूम होता है कि ये सफ़र बुराक पर नहीं हुआ। बुराक जो जानवर था वो सिर्फ मक्के से फिलिस्तीन तक गया है और उसके बाद वो जानवर पीछे रह गया, बल्कि मेराज हुआ। मेराज हुआ और मेराज के माने सीढ़ी या जीने के हैं। तो सीढ़ी के जरिए से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह सफर हुआ है। जीने की आजकल भी बहुत ही किस्में हैं, उनमें एक तरीका लिफ्ट का भी है, इसको भी जीना कह सकते हैं। वो किस किस्म का जीना था जिस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमान तक पहुंचे, इसके हकीकत अल्लाह ही जानते हैं, किसी रिवायत में मनकूल नहीं है। ये याद रखें कि इस तरह के वाक़यात सुनने के बाद आज के दौर के मुतजद्दिदीन जिनको कहते हैं, वह एतराज़ करते हैं कि ये कैसे हो गया, हमारी तो अक़ल में नहीं आता। तो याद रखें कि अल्लाह ताला के सामने अक़ल नहीं चलती, जब अल्लाह ने किया तो बस मानेंगे, और जो इसको अक़ल की बुनियाद पर परखे वो आदमी गुमराह है, ना ऐसे की बात सुननी चाहिए ना ऐसे के पास बैठना चाहिए। जब कुरान और हदीस से कोई बात साबित हो गई, अकल में आए या ना आए, उस पर ईमान लाना ज़रूरी हो जाता है। पहले आसमान पर आदम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, दूसरे पर ईसा और याहिया अलैहिस्सलाम से, तीसरे पर यूसुफ अलैहिस्सलाम से, और चौथे पर इदरीस से, पाँचवें पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम से मुलाकात की। छठे और सातवें का जिक्र भी है, मालूम नहीं इन्होंने क्यों नहीं किया। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिदरतुल मुंतहा की तरफ तशरीफ ले चले। सिदरतुल मुंतहा ये एक दरख्त का नाम है, कुरान में इसका तज़किरा है, और ये एक तरह की बाउंड्री है, यानी दुनिया और आखरत की बाउंड्री। जब अल्लाह ताला कोई हुक्म नाजिल फरमाते हैं तो यहाँ तक आता है और यहाँ से फरिश्ते लेते हैं उसको, ऐसा बताया जाता है। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिदरतुल मुंतहा की तरफ तशरीफ ले चले। रास्ते में हौज़े कौसर पर गुजर हुआ, फिर जन्नत में दाखिल हुए। वहाँ दस्ते कुदरत यानी अल्लाह ताला के अजाइब व गराइब देखे, जो न किसी आँख ने आज तक देखे और न किसी कान ने सुने और न किसी इंसान के वहम गुमान की वहाँ तक रसाई यानी पहुँच हुई। फिर दोज़ख आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश की गई, जो हर किस्म के अजाब और सख्त शदीद आग से भरी हुई थी, जिसके सामने लोहे और पत्थर जैसी सख्त चीज़ों की कोई हकीकत नहीं थी। मेराज का वाक़ ये तो बहुत मुख्तसर बयान कर रहे हैं, अगर आप चाहते हैं तो मेराज की मुस्तकिल किताबें भी आती हैं, वो भी पढ़ सकते हैं, और इसी तरीके से सीरत की किताबों में भी तफसील के साथ मौजूद है। इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जमात को देखा, पढ़ने की आदत बनाई है, जो ये बयान करने वाले होते हैं ये जाहिर सी बात है पूरा तफसील से बयान नहीं कर पाएंगे, और आदमी पढ़कर ये होता है याद भी कर सकता है, सुना हुआ एक बार सुनकर याद नहीं होता, और बयान करने वाले चूकते भी हैं, कुछ का कुछ बोल देते हैं, क्योंकि हाफजे से बयान करते हैं तो हाफजा जाहिर सी बात है हर आदमी को चूक जाता है, और कितना बड़ा भी आलिम, किताबों से पढ़कर आदमी पक्की बात करता है
और पूरी डिटेल के साथ बात कह सकता है। बात इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जमात को देखा कि मुर्दार जानवर खा रहे हैं। दबियात फरमाया ये कौन है? जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया ये वो लोग हैं जो लोगों के गोश्त खाते थे, यानी उनकी गीबत किया करते थे। तो गनीमत लिख दिया, बिल्कुल गलत, गीबत करते थे। ये टाइपिंग करने वालों की गलती है, मुसन्निफ लिखने वाले की गलती नहीं है। दोजक का दरवाज़ा बंद कर दिया गया। फिर आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़े और जिब्रील अमीन वहीं ठहर गए, क्योंकि उनको इस दर्जे से आगे बढ़ने का हुक्म नहीं था। और इस वक्त आपको खुदावंद जल्ला वाला की ज़ियारत हुई। सही यह है कि ज़ियारत फ़कत कल्ब से नहीं बल्कि आँखों से हुई। यहाँ पर एक मसाला ये उठता है असल में कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला को देखा या नहीं देखा। तो सब कहते हैं अल्लाह ताला को देखा। उसके बाद फिर आँखों से देखा या दिल से देखा? तो ये फरमा रहे हैं कि नहीं, आँखों से देखा। दूसरी तरफ भी उलमा हैं और सहाबा भी हैं, वो भी ये कहते हैं कि नहीं, दिल से देखा, आंखों से नहीं देखा। तो इनमें किसी बात को हम गलत नहीं कह सकते, बल्कि कहेंगे कि हाँ अल्लाह ताला को देखा। अब फिर कुछ सहाबा कुछ उलामा कहते हैं आंखों से देखा, कुछ सहाबा और उलामा कहते हैं दिल से देखा। इसमें आप किसी को गलत नहीं कह सकते। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास और तमाम मुहक्किकीन सहाबा और अइमा की यही तहकीक है। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में गिर पड़े और खुदावंद आलम से हम कलामी यानी बात करने का शर्फ हासिल हुआ। इसी वक्त नमाज फ़र्ज की गई। इस वजह से नमाज फ़र्ज की गई क्योंकि बंदे की मेराज नमाज है। सब जानते हैं कि बंदा अल्लाह ताला से बात डायरेक्ट नहीं कर सकता, लेकिन नमाज के ज़रिए से एक तरीके से अल्लाह ताला से बात कर सकता है। चुनाचे इसी वजह से नफलों के अंदर, सुन्नत मौकदा के अंदर, सजदे के अंदर दुआ करनी चाहिए, लेकिन उर्दू में दुआ नहीं की जाएगी बल्कि अरबी के अंदर दुआ की जाएगी और एक तरीके से अपनी बात अल्लाह ताला से कही जा सकती है। इस तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज में अल्लाह ताला से बातें की। तो इसी वक्त नमाज फ़र्ज़ की गई। उसके बाद आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ़ लाए, वहाँ से बुराक पर सवार होकर मक्का मुअज़्ज़मा की तरफ तशरीफ़ ले चले, यानी वहाँ से वही मस्जिद अक्सा फिलस्तीन आए और फिर फिलस्तीन से फिर दोबारा मक्का मुअज़्ज़मा आए। इस वक्त यहूदियों का कब्ज़ा है एक तरह का फिलस्तीन पर भी, अगरचे हुकूमत तो मुसलमानों की है। लेकिन याद रखिए, अब इमाम महदी का वक्त आना करीब हो चुका है और इमाम महदी की असल जो हुकूमत कायम होगी वो शाम ही में कायम होगी, यानी फिलस्तीन में और मस्जिद अक्सा में। तो मस्जिद अक्सा की मुकम्मल आज़ादी भी करीब आ चुकी है और अरब और ज़्यादा अरब के अंदर बिगाड़ आएगा, अभी तो कुछ भी नहीं आ रहा है, वो भी करीब हो चुका है। अरब वीरान होगा और मस्जिद अक्सा आबाद होगी और असल इमाम महदी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम असल मस्जिद अक्सा और शाम ही से हुकूमत चलाएंगे। मक्का मुअज़्ज़मा की तरफ तशरीफ़ ले चले। रास्ते में मुख्तलिफ मकामात में कुरैश के तीन तिजारती काफिलों पर गुजरे, जिनमें से बाद को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम किया और उन्होंने आपकी आवाज़ पहचानी और मक्का वापस होने के बाद उसकी शहादत दी। सुबह से पहले यह सफ़र मुबारक तमाम हो गया, रात ही रात में मुकम्मल हो गया। अब अकल तो यह कहेगी कि एक रात में 1400 साल पहले ये ज़माने में, ये अकल नामुमकिन है, लेकिन वही बात मुमकिन नामुमकिन ये आपकी अकल के एतबार से है, अल्लाह के लिए कोई नामुमकिन चीज़ नहीं है। इसराए नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऐनी शहादत है, यानी जब कुरैश को ये कहा गया तो उन्होंने बहुत एतराज़ किया, कैसे कैसे हो सकता है कि रात में इतना लंबा सफ़र हो जाए, बल्कि आसमानों तक का सफ़र हो जाए, इम्पॉसिबल। तो उसके जवाब भी दिए गए हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे उसका जवाब दिया वो इसमें लिखा हुआ है। जब सुबह हुई और ये खबर कुरैश में फैली तो उनका एक अजीब आलम था कि अच्छा बतलाए कि बैतुल मक़दिस मक़दिस मुक़दस दोनों ठीक है, मक़दिस की तामीर और हैयत यानी हालत बनी हुई कैसी है और पहाड़ से कितने फासले पर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका पूरा नक्शा बतला दिया। इसी तरह वो मुख्तलिफ चीज़ें दरियाफ्त करते रहे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताते रहे, यहाँ तक कि अब उन्होंने
ऐसे सवालात कर दिए जो बावजूद कई मरतबा देखने के लिए भी कोई शख्स न बतला सके। मसलन ये कि मस्जिद के कितने दरवाजे हैं। अब इतनी बड़ी मस्जिद के दरवाजे कहीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गिने थोड़े ही थे। कितने ताकचे हैं वगैरह। जाहिर है कि ये चीज़ें कौन शुमार करता है। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सख्त इत्तिराब यानी परेशानी हुई, मगर बतौर मौजिज़ा के मस्जिद अक्सा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कर दी गई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शुमार करते और बताते जाते। अबू बकर सिद्दीक ने फरमाया, अशहदु अन्नक रसूलुल्लाह, मैं गवाही देता हूँ कि आप अल्लाह के रसूल हैं। और कुरैश भी अब तो सब के सब चुप हो गए और कहने लगे, हालात और सिफात तो बिल्कुल दुरुस्त बयान किए हैं। और फिर हजरत अबू बकर सिद्दीक से खिताब करके कुरैश कहने लगे, क्या तुम तस्दीक करते हो? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रात में अक्सा तक पहुंच गए और लौट भी आए। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने फरमाया, मैं इससे भी ज्यादा बड़ी चीज़ों में यानी दूर की चीज़ों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक करता हूँ। मैं ईमान लाता हूँ कि सुबह शाम ज़रा इसी देर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आसमानी खबरें पहुँच जाती हैं, तो फिर इसमें क्या तरद्दुद हो सकता है। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास बैठे हुए होते हैं, एकदम आखिरत की खबर तो आसमान की खबर बतला देते हैं, तो हम तो इसको भी मान चुके हैं, तो हम इसको क्यों नहीं मानेंगे? इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ये गलत लिखा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु का नाम सिद्दीक रखा गया। सिद्दीक कहते हैं किसी को सच्चा कहने वाला। तो इस मौके पर तमाम काफिरों के सामने अबू बकर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सच्चा बतलाया। इस वजह से आपका लकब पड़ गया सिद्दीक, और नाम आप जानते हैं इनका अब्दुल्ला है। खुद कुफार कुरैश की चश्मदीद शहादत है, चश्मदीद यानी आंखों देखी शहादत है। इसके बाद कुरैश ने फिर बगर से इम्तिहान दरियाफ्त किया, अच्छा बतलाओ हमारा काफिला जो मुल्क शाम की तरफ गया हुआ है कहाँ है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, उला कबीले के एक तजारती काफिले पर मकाम रौहा में मेरा गुजर हुआ था, उनका ऊँट गुम हो गया था, वो सब उसी की तलाश में गए हुए थे। मैं उनके कजावों के पास गया तो वहाँ कोई न था, और एक कोजा यानी प्याले में पानी रखा हुआ था, वो मैंने पी लिया था। इसके बाद फुला कबीले के तिजारती काफिले पर फुला मकाम में हमारा गुजर हुआ। जब बुराक उसके करीब हुआ तो ऊँट दहशत से इधर उधर भागने लगे, और उनमें एक सुर्ख ऊँट था जिस पर दो खरवार गौन सियाह सफ़ेद थे, वो तो बेहोश होकर गिर गया। उसके बाद फुला कबीले के तिजारती काफिले पर फुला मकाम में मेरा हमारा गुजर हुआ, जिसमें से आगे एक खाकी रंग ऊंट था, उस पर सिया टाट और दो सिया खरवार गोंद थे। ये काफिला अनकरीब तुम्हारे पास आने वाला है। लोगों ने दरियाफ्त किया कि कब तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? फरमाया, बुध के रोज तक आ जाएगा, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आते हुए सब कुछ दिखा दिया था, इस वजह से आपने इस तरीके से डिटेल बयान कर दी। चुनांचे ठीक इसी तरह हुआ जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, और इन काफिलों ने भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बयानात के मुताबिक तस्दीक की। जब कुरैश पर खुदा की हुज्जत तमाम हो गई और इस मुहय्यिरुल उकूल यानी अकलों को हैरत में डाल देने वाले सफ़र की खुद उनकी कौम ने शहादत दी, तो अब मुआनिदीन के लिए भी इसके सिवा कोई रास्ता बाकी न रहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफ़र को सहर और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जादूगर खड़े कहने लगे। यहाँ तक के गोया के मक्के की ज़िंदगी पूरी हो गई। मक्के की ज़िंदगी भी बाकी है, लेकिन अब एक तरह की मदीने तय्यबे की ज़िंदगी की स्टार्टिंग शुरू हो रही है कि मदीने में इस्लाम कैसे हुआ और मदीने ही में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत क्यों की, ये सब बातें आपको अब मालूम होंगी। 10 साल तक हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कबाइल अरब को ऐलान के साथ दावत इस्लाम देते रहे, और अरब का कोई मजमा नहीं छोड़ा जिसमें जाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको तबलीग हक न की हो। मौसम हज में बाजार उकाज और जिल मजाज वगैरह में घर घर जाकर लोगों को हक की तरफ बुलाते रहे, मगर वो इसके जवाब में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर किस्म की ईज़ाएँ पहुँचाते और मजाक उड़ाते थे कि पहले अपनी कौम को मुसलमान बनाइए फिर हमारी हिदायत के लिए आइए। इस पर एक मुद्दत गुजर गई। जब अल्लाह ताला ने इरादा किया कि इस्लाम की इशात और तरक्की हो, तो कबीले औस के चंद आदमी मदीना से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में भेज दिए गए, जिनमें से इस साल वो शख्स असद इब्ने जुरारा और ज़कवान इब्ने अब्द कैस
वो शख्स नहीं है, दो शख्स है, दो शख्स असद इब्न जुरारा और ज़कवान बिन अब्द कैस मुशर्रफ का इस्लाम हुए। और फिर आइंदा साल उनमें से कुछ और आए जिनमें से 6 या 8 आदमी मुसलमान हुए। तो मदीना के लोग हज करने के लिए आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको दीन की दावत दी। इस तरीके से उनमें से कुछ बड़े लोग, सरदार लोग मुसलमान हुए और इस तरीके से मदीने में इस्लाम दाखिल हो गया। और फिर उन्होंने ही दरख्वास्त की कि आप हमारे मदीना तशरीफ़ लाइए, हम आपकी हिफाजत करेंगे और हम आपके इस्लाम को भी फैलाएंगे। इस तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ़ ले गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे इरशाद फरमाया कि तुम पैगाम खुदावंदी की तबलीग में मेरी मदद करोगे? उन्होंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, अभी हमारे आपस के औस और खजरज की खाना जंगियाँ हो रही हैं। जो पढ़ते हैं वो जानते हैं कि मदीना के अंदर मुशरिक के 2 खानदान थे, नंबर 1 औस, नंबर 2 खजरज। ये आपस में लड़ते थे, लेकिन बाद में मुसलमान हो गए थे तो लड़ाई भी ख़त्म हो गई थी। अलबत्ता ख़ानदान तो बाकी रहे कि ये औस का ख़ानदान है, ये खजरज का ख़ानदान है। अगर इस वक्त जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ़ लाएं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैत पर सब का इज्तिमा ना हो सकेगा, क्योंकि वो आपस में पहले ही लड़ रहे हैं। अभी 1 साल इसका इरादा मुलतवी फरमा दे, मुमकिन है हमारी आपस में सुलह हो जाए और फिर औस खजरज मिलकर इस्लाम कबूल कर लें। आइंदा साल हम फिर हाजिर खिदमत होंगे। आइंदा साल से मुराद वही यानी हज के ज़माने में, क्योंकि आप जानते हैं हज का ज़माना मुतय्यन है, ज़िलहिज्जा। इस वक्त इसका फैसला हो सकेगा, ये हजरात वापस मदीना आए और मदीना में सबसे पहले मस्जिद बनी ज़ुरैक में कुरान पढ़ा गया। मस्जिद नबवी से पहले ही ये मस्जिद इन्होंने बना ली, इसको बनी ज़ुरैक, रुज़ैक नहीं, ज़ुरैक याद पड़ता है मेरे तो, ज़ुरैक कहते हैं। और इसमें जो कुरान सीखा वो पढ़ा। खुदावंद आलम को मंजूर था कि मदीना में इस्लाम की इशात हो। इस साल भर के अरसे में औस खजरज के अक्सर झगड़े मिट गए और आइंदा हज के मौके पर हस्बे वादा बारह आदमी आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदरत में हाजिर हुए, जिनमें 10 कबीले खजरज के और 2 औस के थे। उनमें जो लोग गुज़िश्ता साल मुसलमान नहीं हुए थे वो अब मुसलमान हो गए। तो 3 मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदीना वालों से मुलाकात हुई है। पहले नंबर पर 2 आदमी मुसलमान हुए, दूसरे नंबर पर 6 आदमी और तीसरे नंबर पर 12 आदमी मुसलमान हुए। और सब के सब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर बैत हुए। ये बैत चूंकि सबसे पहले अकबा के पास हुई थी, अकबा कहते हैं घाटी को, इसीलिए इसका नाम बैत अकबे उला रखा गया है। ये लोग मुसलमान होकर मदीना तय्यबा वापस आए तो मदीना के घर घर में इस्लाम का चर्चा था और हर मजलिस में यही एक बात रह गई थी। सबसे पहला मदरसा मदीना तय्यबा में। मदीना पहुंचकर औस व खजरज के जिम्मेदार लोगों ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़त लिखा कि यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम की इशात हो चुकी है, अब किसी साहब को हमारे यहाँ भेज दीजिए जो हमें कुरान शरीफ पढ़ाए। कुरान पढ़वाने के लिए उलमा को बुलाया जाता है और लोगों को इस्लाम की तरफ दावत दे और हमें अहकाम शरिया की तालीम दे और नमाज में हमारा इमाम बने। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसाब इब्न उमैर को तालीम कुरान के लिए भेज दिया। मुसाब इब्न उमैर का वाक्य आगे आएगा। इतने फैशन वाले नौजवान थे कि मक्के के अंदर जितना महंगा सूट ये पहना करते थे उतना महंगा कोई नहीं पहना करता था, और जितना महंगा इतर ये लगाया करते थे कोई नहीं लगाया करता था। लेकिन जब इस्लाम कबूल किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवाने बन गए। और फिर जब इनकी शहादत हुई तो शहादत के अंदर कफन भी नसीब नहीं हुआ मुकम्मल, ऐसे इस्लाम की वजह कुर्बान होगी। तालीम कुरान के लिए भेज दिया और इस्लाम में सबसे पहले मदरसे की बुनियाद मदीना तय्यबा में पड़ गई। तो लोग कहते हैं पढ़ मदरसे कहाँ से आए, मदरसे कहाँ से आए, ये मदरसे मदीने से आए हैं। आइंदा साल हज के अय्याम में मदीना तय्यबा से एक बड़ा काफिला मक्का मुअज्जमा पहुंचा, जिनमें 70 मर्द और 2 औरतें थीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको इस्तकबाल किया और उनसे अकबा के पास रात को मिलने का वादा फरमाया। हस्बे वादा निसफ रात आधी रात के वक्त सब लोग जमा हो गए, क्योंकि दिन में अगर करते तो मक्के वाले शोर मचाते और मक्के वाले काम करने न देते। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अब्बास भी तशरीफ लाए। अगरचे अब्बास उस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे लेकिन फिर भी भतीजे की तो आती ही है, इस वजह से
सात आए। जब सब जमा हो गए तो हजरत अब्बास ने उनसे खिताब करके फरमाया, ये मेरा भतीजा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा अपनी कौम में इज्जत व हिफाजत के साथ रहा। तुम जो इसको मदीना ले जाना चाहते हो तो देख लो, अगर तुम इनके अहद को पूरा कर सको और मुखालिफिन से उनकी पूरी हिफाजत कर सको तो इसका जिम्मे ले लो, वरना इनको अपने कबीले में रहने दो। मदनी कबीले के सरदार ने कहा, बेशक हम इसका जिम्मा लेते हैं और हमारा यही कस्त है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैत को पूरा करें। यह सुनकर अहद बैत को पुख्ता करने के लिए हजरत असद इब्न जुरारा बोल उठे, अहले मदीना जरा ठहरो, तुम समझते हो कि आज तुम किस चीज़ पर बैत कर रहे हो? समझ लो ये बैत तमाम अरब व अजम के मुकाबले और मुखालफत का अहद है, क्योंकि सब जानते थे कि नबी की वजह से सबसे लड़ाई मोल लेनी पड़ सकती है, सारी दुनिया काफिरों से भरी हुई थी। अगर तुम इसको निभा सकते हो तो अहद करो वरना उजर कर दो। इस पर सबने यक जबान होकर कहा कि हम किसी हाल में इस बैत से हटने वाले नहीं हैं। फिर अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, हम इस अहद को पूरा करते हैं। लेकिन ये थोड़ा लंबा है, इस वजह से इंशाल्लाह इसको कल ही पढ़ेंगे, मीटिंग खत्म होने वाली है। سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اصحابه اجمعين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته।